500 की दवाई वो काम नहीं करेगी जो 2 मिनट की आदत कर देगी। ये आदतें आपके पशु का गिरता दूध बढ़ा देगी। पहला काम, खाने का तरीका बदलो। पशु को पहले सूखा भूसा या चारा दो, फिर दाना। दाना कभी कुल डाइट के आधे से ज्यादा ना रखें, वरना एसिडिटी और बंदी की समस्या हो सकती है। दूसरा काम, पेट की सफाई मतलब डीवॉर्मिंग समय पर कराए और खाने में मीठे सोडे का इस्तेमाल जरूर करें। ये एसिडिटी को कम करके पाचन को मजबूत करता है और फैट परसेंटेज को गिरने से बचाता है। दूध बढ़ाने और सही फीडिंग के लिए हर छोटी जानकारी जरूरी है। ऐसे ही काम की टिप्स के लिए पशु गाइड को जरूर फॉलो करें और अपना सवाल कमेंट में जरूर पूछें। नमस्कार।